चंदौली गांव में एक छोटी सी मार्केट लगती है और उस मार्केट में एक सब्जी वाला जिसका नाम मनोज था। अपनी सब्जी बेचने में काफी फेमस और प्रसिद्धि था। उसकी सब्जी लेने के लिए उस मोहल्ले के काफी लोग आते थे और काफी लोग जाते थे। मनोज जहां पर रहता था वहां पर बहुत सारे लोग किराए से रहते थे। मनोज की भी नई नई शादी दोस्तों हुई थी। शादी को हुए मात्र अभी 6 महीने ही गुजरे थे। जहां पर मनोज किराए से रहता था उस किराए के मकान में और भी काफी कमरे बने हुए थे। उन कमरों में भी मनोज के पड़ोस में एक दूसरी फैमिली रहती थी। उस फैमिली में एक लेडीज थी जिसका नाम रोशनी था। रोशनी जिस प्रकार से नाम है उसी तरह से खूबसूरत और जवान थी। 30 साल के उम्र के आसपास रोशनी ने 2 बच्चों को जन्म दिया था। उनकी पढ़ाई के लिए गांव से शहर में आकर के बच्चों की शिक्षा और उसकी व्यवस्था मेंटेन कर रही थी। दोस्तों, आए दिन मनोज की पत्नी और मनोज से रात को लगभग 1 बजे के आसपास दोनों में लड़ाई झगड़ा होता। तो रोशनी समझती कि शायद भी नई नई शादी दोनों की हुई है, आपस में नोकझोंक चलती रहती है। लेकिन जब रोशनी से बर्दाश्त न हुआ तो एक दिन उसने मनोज की पत्नी किरण से पूछ ही लिया कि आखिर आप लोगों में रोज लड़ाई क्यों होती रहती है, क्या माजरा है? मुझे तो बर्दाश्त ही नहीं हुआ, तब जाके आज मैं तुमसे पूछ रही हूँ। किरण ने तब जाके रोशनी को अपनी सारी हकीकत सुनाई और उस हकीकत को सुनने के बाद रोशनी भी मन ही मन मनोज को चाहने लगी। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना सुनने के बाद आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी, सोचने में मजबूर कर देगी कि एक महिला कहां से कहां तक जा सकती है और कैसे कैसे किसको अपना बना सकती है। तो शुरू करते हैं आज की सच्ची घटना। दोस्तों, इंदौर में एक छोटी सी मंडी लगती है। उस मंडी में एक छोटा सा व्यापारी मनोज होता है। मनोज अपने परिवार का लालन पालन करने के लिए गांव से शहर को आता है। वहीं पर एक रूम किराए से लेता है और अपनी दिनचर्या धीरे धीरे गुजारता है। घर की गृहस्थी को चलाने के लिए सब्जी का व्यापार करता है, ठेला लगाता है और तरह तरह की सब्जियां लाकर बेचता है। जिस घर में मनोज किराए से रहता है उसी घर में मनोज के कमरे के बगल में एक लेडीज रहती है, रोशनी। और मनोज अपनी नई नवीली बीबी के साथ वहीं पर रहता है। शादी को भी ज्यादा दिन नहीं गुजरे हुए हैं। जो रोशनी बगल में रहती है उसके 2 बच्चे हैं। बच्चों की शिक्षा के लिए वो भी शहर को आई हुई है। रोशनी का दोस्तों जो पति है वो दिल्ली में काम करता है। 2-2 महीने बाद आता है, 2-4 दिन रुकता है और फिर चला जाता है। देखने में बहुत ही खूबसूरत रोशनी और बुद्धिमान और होशियार है। इधर मनोज की पत्नी किरण जो होती है वो भी किसी से कम न थी। अब दोस्तों नई नई शादी हुई थी। रात को लगभग 12-1 बजे डेली लड़ाई झगड़ा दोनों में होता। अब रोशनी को सोने में उठने बैठने में बहुत बड़ी दिक्कत होती। रात को सोने लगती तो उधर लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता। अब रोशनी को धीरे धीरे बर्दाश्त नहीं होता। लगभग 2-3 महीने दोस्तों गुजर जाते हैं। आखिरकार रोशनी परेशान होकर के मनोज की बीवी से पूछ ही लेती है कि किरण, यार आप लोग क्यों इतनी लड़ाई करते हो? रात को जब मैं सोना शुरू कर देती हूँ तब तुम दोनों आपस में लड़ाई करना शुरू कर देते हो। आखिर क्या दिक्कत है, क्या समस्या है? नहीं नहीं, मेरी भी शादी हुई थी, हमने तो कभी लड़ाई नहीं की। तब किरण रोशनी से अपनी सारी हकीकत बयां करती है और जब हकीकत बताती है तो किरण के पैरों तले जमीन खिसक जाती है, सोचने पर मजबूर कर देती है। किरण कहती है, रोशनी बहन, शायद तुमको पता नहीं है कि मेरे पति मनोज का हथियार बहुत ही मोटा तगड़ा और लंबा चौड़ा है। वो मेरे साथ जबरदस्ती रोज करते हैं। मैं ना चाहते हुए उनसे संबंध बनवाती हूँ और जब संबंध बनवाती हूँ तो मेरी अंदर तक फट जाती है, मेरी रूह कांप जाती है, मैं पसीना पसीना हो जाता हूँ, मैं बर्दाश्त ही नहीं कर पाती हूँ। इतना लंबा मोटा चौड़ा हथियार किस तरह से मैं अपनी जिंदगी बिता रही हूँ ये मेरे दिल से पूछो। जब जो मेरे साथ शारीरिक संबंध बनाते हैं तो मेरी चीखें निकल जाती है, मेरी आत्मा छटपटाने लगती है, क्योंकि इतना मोटा और लंबा हथियार मैंने आज तक किसी के नहीं देखा। और जब जब वो करते हैं तो मैं परेशान हो जाती हूँ। इतनी बात दोस्तों सुनने के बाद रोशनी के मन में रसगुल्ले फूटने लगी और वो झूमने लगी, नाचने लगी। मन ही मन सोचने लगी, काश ऐसा पति मुझे मिल जाए तो मेरी जिंदगी सफल हो जाए। अब रोशनी मन ही मन सोचने लगी कि चलो अब कोई ना कोई मौका पाकर मैं मनोज से एक बार
टेस्ट ड्राइव जरूर करवाऊंगी, देखती हूँ कि सच में इतना बड़ा है कि किरण मुझसे झूठ ही बोल रही है। दोस्तों ठंडी का समय था, किरण के घर में शादी होने वाली थी तो अपने मायके चली गई। अब शादी को काफी समय था, लगभग 1 महीने का समय था। तो किरण अपने मायके जब चली जाती है तो मनोज अपने घर में आराम से रहता है और अकेले बनाता खाता है। रोशनी का पति 2-2 3-3 महीने में दोस्तों आता है, 2-4 दिन रुकता और फिर चला जाता है। अब रोशनी को मनोज से बातचीत करने का काफी अच्छा चांस मिल जाता है। जब भी मनोज घर में अकेला होता, रोशनी किसी न किसी बहाने से मनोज के घर में पहुंच जाती है। कहती, मनोज भाई मुझे धनिया दे दो, कभी तेल दे दो, कभी चाय पत्ती दे दो, कभी चीनी दे दो। इस तरह के छोटे मोटे बहाने बनाकर मनोज से मिलने का, बात करने का तरीका ढूंढती रहती। एक दिन क्या हुआ, मनोज कमरे में कुछ बना रहा था, रोशनी पहुंची, आसपास देखा किसी को नहीं, चुपचाप मनोज के पीछे से पकड़ लेती है। मनोज पीछे से जब पकड़ लेते कहता है, भाभी ये क्या कर रही हो, कोई देख लेगा। तो रोशनी कहती, देखो तुम मेरे देवर हो और मैं तुमसे सब तरह की बातें कर सकती हूँ, मुझे तुम्हारा हथियार देखना सुना बहुत बड़ा है, तुम्हारी पत्नी हमसे कह रही थी। तो मनोज कहता, हाँ बड़ा तो है, तुम डर जाओगे देख के। तो कहती, नहीं नहीं मैं डरूंगी नहीं, एक बार दिखाई दो। मनोज कहता, ठीक है बैठो, मैं चाय बनाकर लाता हूँ, पीते हैं फिर बात करते हैं। मनोज उसको रोशनी को बिठा देता है और चाय बना के लाता है। रोशनी मनोज चाय पीने लगते हैं और चाय पीते ही पीते रोशनी मनोज से थोड़ी थोड़ी छेड़खानी करने लगती है। जब छेड़खानी करने लगती है तो मनोज का भी आपा टूट जाता है, वो उत्तेजित हो जाता है। फिर वो रोशनी के साथ वो भी धीरे धीरे छेड़छाड़ करने लगता है। लेकिन अचानक उसको याद आता है कि अभी दिन है, दोपहर का टाइम में कोई ना कोई आ जाएगा तो बड़ी बेइज्जती हो जाएगी। कहता ठीक है तुम रुको, रात को आना। अब रोशनी का दिन दोस्तों गुजर नहीं रहा था, कैसे गुजरे एक एक पल लगता था सालों बीत रहा है। मनोज शाम को जब आता है अपनी दुकान बढ़ा करके, रात का लगभग 9 बज रहा था, खाना वाना खा के जब सब लोग सो जाते हैं, रोशनी के दोनों बच्चे सो जाते हैं, तो दबे पांव रोशनी अपने कमरे से निकल कर और मनोज के कमरे में दोस्तों घुस जाती है। मनोज तो इंतजार कर ही रहा था, दोनों एक दूसरे को गले लगाते हैं और आपस में बात करके धीरे धीरे सारे कपड़े उतारते हैं। कपड़े उतारने के बाद आलिंगन करना शुरू कर देते हैं। आलिंगन करते करते दोनों इतना उत्तेजित हो जाते हैं कि एक दूसरे में धीरे धीरे खोने लगते हैं। मनोज का लंबा चौड़ा हथियार देखने के बाद एक बार रोशनी तो कांप जाती है कि अरे दादा, इतना लंबा चौड़ा मोटा तो मैं तो झेल ही नहीं पाऊंगा। लेकिन कहती जब मैंने न्योता दिया है तो झेलना तो पड़ेगा ही। अब मनोज ने धीरे धीरे काम शुरू किया तो रोशनी के मुंह से आवाजें आने लगी, चिल्लाने लगी, आह ओह चिल्लाना शुरू कर देते। लेकिन मनोज धीरे धीरे काम करके सारी रात में कम से कम 2-3 बार काम करता है। रोशनी की सारी हालत ढीली हो जाती है, सारी पतलून गीली हो जाती है। और रोशनी सुबह जब अपने रूम पर आके लेट जाती है, सुबह जब उठती है तो उसको चलना फिरना बड़ा मुश्किल हो जाता है। झुक झुक के चल रही थी, पाँव उठा उठा के चले थी। तो पड़ोसन पूछती, आज भाभी क्या हुआ? अरे कहते कुछ हाल न पूछो, रात को बहुत दर्द हो रही थी, सुबह चलना बड़ा दिक्कत, कमर नहीं उठ रही मेरी। अब दोस्तों मनोज की पत्नी किरण तो अपने गांव चली गई है। रोशनी के साथ मनोज के अब रोज ही इंजॉय होते रहते। लगभग 15 दिन गुजर चुके थे। रोशनी अब हफ्ते में 1-2 बार मनोज के पास जाती और खूब खुल के एंजॉय करती। अब रोशनी की भी आदत पड़ चुकी थी इतना लंबा चौड़ा हथियार लेने की। अब मनोज की भी पूरा मजा आ रहा था, क्योंकि मनोज की बीबी जो किरण थी वो कभी सही से कुछ करने ही नहीं दिया। मनोज और रोशनी दोनों एक दूसरे में इतना घुल मिल चुके थे कि मनोज को अपनी पत्नी किरण की याद बिल्कुल आ ही नहीं रही थी। अब दोस्तों क्या होता है, एक दिन अचानक मनोज की बीबी, लगभग 28 दिन गुजर चुके थे, अपने कमरे पे आ जाती है। जब कमरे पे आती तो पड़ोस की ही एक महिला किरण को बताते हैं कि आपका पति रोशनी से मिलता जुलता है, उनसे बातचीत करता है। अब मनोज की पत्नी किरण को शक हो जाता है, तो जब मनोज शाम को आता है तो उसको बहुत उल्टा सीधा कहती है और मनोज से कहती मैं एक पल भी यहाँ नहीं रहूंगी। मनोज से कहती तुरंत ही कमरा चेंज करो और मैं इस मोहल्ले को कभी दोबारा देखना नहीं चाहूंगी। मजबूरन मनोज को कमरा खाली करवा करके अगले किसी दूसरे मोहल्ले में जो काफी दूर था लेकर चली जाती है। दूसरी जगह जब शिफ्ट हो जाते हैं तो मनोज को अच्छा खासा दोस्तों चांस मिल जाता है। महीने में 1-2 बार रोशनी के पास आके खुल के एंजॉय करते, रोशनी भी पूरी तरह संतुष्ट हो जाती और इस प्रकार से मनोज और रोशनी का कभी कभी छुप छुप के काम चलता रहता। दोस्तों ये कहानी सुनाने का उद्देश्य केवल आप लोगों को सतर्क और जागरूक करना था कि किसी वक्त कभी भी कोई भी हादसा, कोई समस्या आ सकती है। पत्नी पति का मन मूड बदल सकता है, तो जागरूक रहे, होशियार रहे। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को देंगे विराम। नमस्कार।